छोटे बच्चों में यदि खांसी हो, गला खराब हो, नाक बंद हो या उनकी छाती में कंजेशन हो, उसके लिए बहुत बेहतरीन एक फार्मूला है। ताज़े अदरक का रस निकालें, उसमें बराबर मात्रा में शहद मिला करके बच्चे को उसकी आयु के अनुसार ड्रॉपर के सहायता से आप ये रस पिलाएं तो उसका कंजेशन, कफ, कोल्ड बिल्कुल ठीक हो जाता है।